आप सरवन कर रहे हो लेख श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी सिख धर्म के सब तो पवित्र धार्मिक ग्रंथ और सिखा दे सदा लिये जीवंत गुरु हैं श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी सिर्फ धार्मिक ही नहीं सगो मनुखी जीवन में सच निम्रता समानता दया के मार्ग से लै जाने वाला आत्मिक जोत है सिख धर्म गुरु की धारणा मनुखी स्वरूप तो उपर उठ के गुरबाणी रूप में श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी निहित है श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की संपादना का महान कार्य श्री गुरु अर्जन देव जी ने एक हज़ार छे सौ चार ईस्वी इस पवित्र ग्रंथ पहला आदि ग्रंथ कहा जाता सी। गुरु अर्जन देव जी ने पहले पांच सिख गुरुआ की बाणी को इकट्ठा कियाणी भी शामिल की कारज सिख धर्म की विशाल सोच और धार्मिक सहनशीलता प्रमाण है श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी का पहला प्रकाश सिख इतिहास की एक महान और पवित्र घटना है श्री गुरु अर्जन देव जी ने एक हज़ार छे सौ चार ईस्वी में आदि ग्रंथ की संपादना पूरी बाद गुरु का दर्जा दिता एक सितंबर सोलह सौ चार अमृतसर साहिब विच हरिमंदर साहिब विखे श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी का पहला प्रकाश किया गया ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਸਮਾਗਮ ਦੌਰਾਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਆਦਰ ਅਤੇ ਮਰਿਆਦਾ ਨਾਲ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੁਸ਼ੋਭਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਖੁਦ ਬਾਬਾ ਬੁੱਧਾ ਜੀ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਗ੍ਰੰਥੀ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਨਾਲ ਇਹ ਸਪਸ਼ਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਗੁਰਬਾਣੀ ਹੀ ਸੱਚਾ ਗੁਰੂ ਹੈ ਅਤੇ ਸਿੱਖ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਜੀਵਨ ਜੀਵਨ। ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਾ ਮੁੱਖ ਉਦੇਸ਼ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇਕਜੁੱਟ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਸੱਚੇ ਰੂਪ ਨੂੰ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਕਰਨਾ ਸੀ। इस घटना न सिख धर्म एक मजबूत आधार मिले और गुरबाणी केंद्रीय स्थान प्राप्त होया श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी का पहला प्रकाश सिख धर्म गुरु की धारना नवी दिशा दे वाला साबित होया इस नाल सिखा शरदा एकता अते आत्मिक अुशासन हो सितंबर को सिख संसार विच इस पवित्र दिहाड़े को शरदा आदर नाद किया जाता है यह दिहाड़ा सिखा गुरबाणी अनुसार जीवन बिता की प्रेरणा दिता है बाद विच श्री गुरु गोबिंद जी ने श्री गुरु तेग बहादुर साहिब जी की बाणी शामिल करके ग्रंथ न अंतिम रूप दिता एक हज़ार सत्त सौ अठ ईस्वी में नांदेड़ विखे श्री गुरु गोबिंद जी ने श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी ने सदाई गुरु मान के गुरु गद्दी सौंप दी इस नाल मनुखी गुरुआ की परंपरा का अंत हो गया और गुरबाणी सदाई गुरु का दर्जा मिलिया श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी कुल इस विच कुल चौदह सौ ती अंग इसणीती रागों में रची गई है जो मनुख के मन से डूंगा आत्मिक प्रभाव पाती है इस ग्रंथ की भाषा सादी पर अर्था भरपूर है इस विच पंजाबी, ब्रज भाषा संस्कृत फारसी अते लोक बोलिया दी वरतों की गई है तम लोग भी गुरबाणी के संदेश समझ सकन ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ਤਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂਆਂ ਦੀ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ, ਭਗਤ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ, ਭਗਤ ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ, ਭਗਤ ਫਰੀਦ ਜੀ ਸਮੇਤ ਹੋਰ ਸੰਤਾਂ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੀ ਸਮਾਨਤਾ, ਪਰਾਤਰੀ ਪਾਵ ਅਤੇ ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ ਸੋਚ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਮੁੱਖ ਸੰਦੇਸ਼ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ, ਕੀਰਤ ਕਰਨੀ ਅਤੇ ਵੰਡ ਛਕਣਾ ਹੈ। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी मनुखन अहंकार लोभ मोह क्रोध और काम वर्गिया बुराइया तो दूर रहने की सिक्या देंगे गुरबाणी अनुसार परमात्मा एक है वह हर थां व्यापक है सिख धर्म श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी को बहुत आदर और मर्यादा नाल सन्मान दिता जाता है गुरद्वार इस तखत से सुशोभित किया जाता है चौर साहिब की सेवा की जाती है सिके धर्मां मथा टेक के दर्शन करते हैं गुरु ग्रंथ साहिब जी के सामने सब मनुख बराबर हैं कोई जाति धर्म या जा वर्ग का भेद नहीं श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी सिर्फ ले ही नहीं सगो पूरी मनुखता आत्मिक मार्गदर्शक हैं श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की बाणी अज भी दुनिया भर में अमन सहनशीलता मनुखी अधिकार का संदेश फैला रही है श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी सिर्फ धार्मिक ग्रंथ नहीं सगो एक जीवन दर्शन है जो मनुखन अंदरूनी शुद्धता वाल प्रेरित करता है श्री गुरु ग्रंथ साहिब जीवन सफाई निम्रता आत्मिक अनुशासन से खास जोर दिता गया है गुरबाणी अनुसार सच्चा धर्म करमक नहीं बल्कि अंदरले अहंकार नाल जुड़िया है गुरु ग्रंथ साहिब जीव संगीत नत्मिक उंचाई तक पहुँच का साधन मानया गया है रागा विच रची बाणी मनुख्य मन में शांत कर दी है उसू परमात्मा दी है इस नाल सिख धर्म कीर्तन की परंपरा विशेष महत्वता मिली इस पवित्र ग्रंथ का एक होर महत्वपूर्ण पाख यह है कि यह करम भाग के संतुलन की सिक्ख्या दिता है गुरबाणी सिखा है कि मनुख अपने कर्म आप जिम्मेवार है पर सब कुछ वागुरु की रजा अनुसार ही हों सोच मनुखन अहंकार तो बचा है गुरु ग्रंथ साहिब जी समाजिक न्याय नारी सम्मान का भी समर्थन करता है इस विच नारी पुरख दे बराबर दर्जा दिता गया है किसी भी प्रकार के भेदभाव की निंदा की गई है श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी समाजिक सुधार की मजबूत नींव हैं अजे आधुनिक युग विच भी श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की सिकख्या पूरी तरह प्रासंगिक है ये मनुखन लालच हिंसा और नफरत तो दूर रहने की सिकख्या दिदा अंत में कहा जा सकता है कि श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी सिख धर्म की आत्मा आधार हैं श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी मनुखू सचे जीवन निम्रता सेवा दे रहा तुरंधी प्रेरणा देंगे दे श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी, जी, सा, जी की बाणी सदा अमर रहेगी मनुखता को प्रकाश दिखा रहेगी वाहू जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह